शुक्रगुजारी से बेहतर जज्बा और कोई नहीं है। अल्लाह ताला इंसानों को आजमाइशों में डालते हैं इसलिए कि वो अपने बंदों के ईमान का इम्तहान ले सके, उसके ज़र्फ की नुमाइंदगी कर सके। परेशानियों का आना गुनाहों का कफ़ारा है, जान का सदका है। तो फिर घबराहट कैसी, रोना धोना कैसा? जिंदगी चाहे कितने भी सख्त इम्तहानों से क्यों न गुजर रही हो, अल्लाह से हमेशा बेहतर की उम्मीद रखें और उसका शुक्र अदा करें।